आने वाली इस करवा चौथ को सुहागन स्त्री एक दिन पहले अपने पति के लिए एक कार्य जरूर करे। जानने से पहले लाइक सब्सक्राइब करके कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखें। आइए जानते हैं। करवा चौथ से एक दिन पहले एक तिल के तेल का दिया जलाकर घर के बीच में जरूर रखें और अगली सुबह को दोनों पति पत्नी शिव जी के मंदिर में जाकर शिवलिंग पर दूध में हल्दी मिलाकर शिवलिंग पर चढ़ाएं और दोनों पति पत्नी माता पार्वती जी और शिव से अपने खुशहाल जीवन की प्रार्थना करें। आप दोनों का जीवन हमेशा खुश रहेगा, सुख शांति आएगी। वीडियो सभी सुहागन स्त्री के पास ये वीडियो जरूर भेजें।